Hi friends, welcome back to Simple Electronics. Friends, today in this video I will show you two simple security alarm circuit using only few components IR LED and photodiode. तो फ्रेंड्स, ये भी IR LED है और ये भी IR LED है। आपको इनमें से कोई भी एक ही चाहिए। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप रिमोट से भी निकाल सकते हो। ये रिमोट का अंदर भी यहाँ पे जो LED दिख रहा है ये भी IR LED है। तो फ्रेंड्स, इस LED को देखो, इसमें दो टांगे हैं। तो एक है थोड़ा बड़ा और दूसरा है छोटा। तो इसमें जो बड़ा वाला पार्ट है ये आपका प्लस और जो छोटा वाला है ये है माइनस। ये जो फ्लैट वाला जो कटा हुआ हिस्सा है ये है माइनस पॉइंट। दोनों टांग अगर आपको सेम दिख रहा है तो जो कटा हुआ जो पार्ट है वो माइनस है और ये वाला जो उल्टा साइड में वो प्लस है। तो दोस्तों, ये जो दो सिक्योरिटी अलार्म सर्किट आपको दिखाएंगे, इसको बनाने के लिए आपको कौन सा पर्स चाहिए वो देख लीजिए। IR LED चाहिए, एक बजर चाहिए, फोटोडायोड चाहिए, DC548 एक ट्रांजिस्टर लेंगे, 10 के रेजिस्टेंस लेंगे, एक रेड कलर का इंडिकेटर LED चाहिए। तो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं कैसे सिक्योरिटी अलार्म सर्किट बनाया जाता है।